गाइस सुबह के 10 बज चुके हैं और हम निकले अम्बोली के लिए। हम गाड़ी में बैठ चुके हैं, छोटा सा गाड़ी लिया है हमने। ये अपनी गाड़ी है इनकी, शिव साहब की गाड़ी है। और ये शिव साहब गूगल मैप पे देख रहे हैं और इधर से शिव साहब देख रहे क्या कर रहे हैं आप। और मैं हूँ इधर पीछे बैठा हूँ, वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। फिलहाल आपको नारियल का पेड़ दिखाना था, नारियल मिल नहीं रहा इधर। देखो नारियल रहता है इधर गोवा में सामने, ये नारियल का पेड़ इधर बहुत है। आपको बताता हूँ मैं, गोवा में बहुत पहाड़ रहता है। आपको पहाड़ों में ना घर रहता है, ये पहाड़ है, ये सिटी भी है, गांव भी है, पता नहीं क्या है ये पहाड़ भी है। देखो घर भी रहता है पहाड़ों में। उससे ज्यादा तो इसमें मजा आ रहा है। देखो गाड़ी थोड़ा स्पीड जा रही है इधर। ये गोवा का चेन्नई से है, इधर समुद्र भी है सामने, बड़ा वाला, बहुत बड़ा वाला। आरिबेंसी है ना, आरिबेंसी है।